हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा न्यू वूक चार्जर का न्यू बॉक्स है। न्यू पैकिंग आई है, बिल्कुल प्रीमियम पैकिंग देख सकते हैं आप। 40 वोल्ट का वूक चार्जर है हमारा। टाइप सी केबल के साथ में जाता है, रेड केबल। प्रॉपर न्यू पैकिंग है हमारी, ब्लिस्टर के साथ में। चालीस वोल्ट का डॉक है हमारा, देख सकते हैं आप। चार्जर तो आपने पहले भी देखा होगा। पैकिंग हमारी न्यू आई है, ये टाइप सी केबल जाती है इसके साथ में। पैकिंग हमारी बिल्कुल न्यू प्रीमियम पैकिंग आई है, देख सकते हैं आप।